نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة الزمر کی آیت نمبر 64 تا آیت نمبر 70 پہلی آیت کے شان نزول سے متعلق مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ کافر اور مشرک لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر طعنہ زنی کرتے تھے کہ آپ نے اپنے آبا و اجداد کے دین کو باطل اور خود ان کو گمراہ ٹھہرایا ہے جو کہ سراسر غلط بات ہے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دین یعنی بت پرستی والے دین پر قائم رہتے ہوئے بتوں کی پرستش کی ترغیب بھی دیتے تھے اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کی اس حرکت کا سختی کے ساتھ جواب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا قل اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیں افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایہا الجاہلون اے نادانو کیا تم مجھے اس بات کا حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کروں یہ بھی کوئی عقل کی بات ہے کوئی بھی سلیم الفطرت انسان اللہ وحدہ لا شریک جو کہ عالم الغیب ہیں قادر مطلق ہیں اور تمام تصرفات کے مالک و مختار بھی ہیں اس پروردگار کو چھوڑ کر غیروں کی پرستش نہیں کر سکتا یہ انداز اس آیت کے علاوہ پورے قرآن کریم میں اور کہیں نہیں پایا جاتا اور یہ خاص اسلوب مشرکین مکہ کے اس دباؤ کے جواب میں ہے جو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی اختیار کرنے کے لیے ڈال رکھا تھا ان کا مطالبہ تھا کہ آپ اپنے موقف میں کچھ نرمی پیدا کریں اور ہمارے معبودوں میں سے کچھ کو تسلیم کر لیں تو اس کے جواب میں ہم بھی آپ کی کچھ باتیں مان لیں گے بلکہ ہم آپ کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیں گے تو اس طرح ایک درمیانی راستہ نکل آئے گا اور جھگڑا ختم ہو جائے گا تو ان کے اس مطالبے کا جواب بہت سخت انداز میں دیا جا رہا ہے آگے اللہ تبارک و تعالی نے شرک کی تردید فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ اور البتہ تحقیق وحی کی گئی ہے آپ کی طرف وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اور ان کی طرف بھی جو آپ سے پہلے گزرے ہیں اور وہ کون سی بات ہے فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک اگر آپ نے بھی شرک کا ارتکاب کیا تو آپ کے اعمال بھی ضائع ہو جائیں گے شرک کے ارتکاب سے تمام اچھے اور نیک اعمال برباد ہو جاتے ہیں شرک ایسی بری چیز ہے سورة انعام میں اللہ تبارک و تعالی نے 18 انبیاء علیہ السلام کا اکٹھا ذکر فرمایا ہے اور وہاں بھی فرمایا کہ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اگر اللہ کے یہ مقرب بندے بھی شرک کا ارتکاب کرتے تو ان کے اعمال بھی ضائع ہو جاتے
शिर्क एक ऐसी बीमारी है कि जिसके मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला का वाज़ेह फरमान है। सूरतुन निसा में इरशाद फरमाया कि इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, बेशक अल्लाह तबारक व तआला शिर्क जैसे जुर्म को मुआफ़ नहीं करेंगे, इसके अलावा जिसको चाहेंगे मुआफ़ फरमा देंगे। ये सख्त उसलूब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं बल्कि मुशरिकीन के लिए है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके दरअसल उनको सुनाना मकसूद है कि कानून खुदावंदी इस सिलसिले में बहुत वाज़ेह और अटल है कि शिर्क जो कोई भी करेगा उसे उसकी सजा जरूर मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला का कानून किसी के लिए तब्दील नहीं किया जाता। तो फरमाया कि आमाल भी जाय हो जाएंगे, वाला तकूनन मिनल खासरीन, बल्कि आप नुकसान उठाने वालों में हो जाएंगे। इससे ज्यादा और इससे बढ़कर नुकसान क्या हो सकता है कि इंसान के तमाम नेक आमाल बर्बाद हो जाएं। तो फरमाया कि अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत करने की बजाय बलिल्लाह फअबुद, सिर्फ अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करो, वकुम मिन शाकिरीन, और उसके शुक्र गुजार बन जाओ। यानी अल्लाह तबारक व ताला की अजमत को समझो, अल्लाह तबारक व ताला की शान को समझो और उस पर यकीन रखो, शिर्क के करीब न जाओ और अल्लाह ताला के इनामात पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। और जो लोग शिर्क में मुबतला थे, चाहे वो यहूद हों या नसारा, वो कुफार हों या मुशरिकीन, उनके बारे में फरमाया वमा कदरुल्लाह हक कदरी, इन जालिमों ने अल्लाह ताला की कदर ही नहीं की जैसा कि उसकी कदर करने का हक है। ये लोग अल्लाह तबारक व ताला की शान, अल्लाह ताला की बुजुर्गी, अल्लाह ताला की बरतरी और जलाल को समझ ही नहीं सके। ये दावा तो करते हैं मारफत इलाही के हासिल हो जाने का, मगर उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की अजमत को भी नहीं पहचाना। अगर अल्लाह तबारक व ताला की अजमत को पहचान लेते तो कभी शिर्क न करते। तफसीर मुआलिमुल इरफान में है कि एक मरतबा एक यहूदी आलिम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अक्दस में हाजिर हुआ और क़यामत वाले दिन की कैफियत के मुतालिक कहने लगा, ए अबुल कासिम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है अबुल कासिम, क़यामत वाले दिन जब जमीन एक उंगली पर होगी, आसमान एक उंगली पर और बाकी तमाम चीजें एक उंगली पर, तो उस वक्त क्या कैफियत होगी? ये सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए और ये आयत तिलावत फरमाई वमा कदरुल्लाह हक कदरी, कि इन लोगों ने अल्लाह की कदर ही नहीं की जैसा कि उसकी कदर करने का हक है। शिर्क की तरदीद तौरात में भी मौजूद है, मगर ये लोग जानते बूझते हुए भी इसमें मुबतला है और हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं, उन्हें अल्लाह ताला की अजमत की क्या पहचान है। फरमाया कि हकीकत तो ये है, वल अर्दु जमीअन कब्ज़तुहु यौम अल क़ियामा, क़यामत वाले दिन सारी की सारी जमीन अल्लाह तबारक व ताला के कब्ज़े कुदरत में होगी, वस्समावातु मतवियातुन बियमीनिह, और तमाम आसमान उसके दाहिने हाथ में लिपटे हुए होंगे। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह तबारक व ताला के दाएं बाएं को मखलूक के दाएं बाएं पर महमूल करने से अल्लाह ताला की तौहीन का पहलू निकलता है। जो कुछ बता दिया उस पर ईमान रखना चाहिए, बाकी वो हमारी अकल और सोच से वराउल वरा जात है। तो अल्लाह ताला का दाहिना हाथ ऐसे ही है जैसा अल्लाह की शान के लायक है। ये अल्फाज ऐसे हैं जिनको मुतशाबिहात कहा जाता है, यानी उनका माना तो मालूम है मगर उसकी कैफियत मालूम नहीं। और यमीन सिर्फ दाएं को नहीं कहा जाता, बल्कि अरबी में यमीन का लफ्ज कुव्वत और ताकत के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो फरमाया कि जमीन उसके कब्जे में होगी और आसमान उसके दाएं हाथ पर लपेटे हुए होंगे। इस कैफियत का अंदाजा करना इंसानी फिक्र और सोच के बस की बात नहीं है। आसमान की बुलंदियों को देखें, कायनात में मौजूद कहकशाओं, सितारों और सयारों की तादाद, और फिर एक एक कहकशां की वसअत, एक एक सितारे की जसामत, और इन कहकशाओं और सितारों के आपस में
जो दरमियानी फासले हैं उन फासलों और उनकी वसातों को मापने के लिए इंसान के फर्ज किए हुए नूरी सालों के पैमाने और फिर एक नूरी साल के फासले का तसव्वुर और फिर अरबों खरबों नूरी सालों की वसातों का तखय्युल और फिर ये तसव्वुर कि ये सब कुछ लिपटा हुआ परवरदिगार आलम के दाहिने हाथ में होगा। ये ऐसा मौजू है जिस पर सोचते हुए इंसानी फिक्र और उसकी ख्याल की कुव्वत भी थक हार जाती है और इंसान की अकल जो अल्लाह तबारक व ताला की तखलीक की हुई कायनात के किसी एक कोने का इहाता करने से आजिज है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत का क्या अंदाजा कर सकती है। सुबहाना पाक है उसकी जात व तआला अम्मा युशरिकून और अल्लाह ताला की जात बुलंद बरतर है उन चीजों से जिनको ये उस जात का शरीक बनाते हैं। आगे इरशाद फरमाया वह नुफिक फिस्सूर और सूर में फूंका जाएगा फसाएगा मन फिस समावात व मन फिल अर्द पस बेहोश हो जाएंगे जो है आसमानों में और जो जमीन में इल्ला मन शा अल्लाह सिवाय उसके कि जिसको अल्लाह ताला चाहे उस पर बेहोशी तारी नहीं होगी। बाज़ रिवायत में आता है कि जो फरिश्ते अर्श को उठाए हुए हैं और जो मुकर्रम फरिश्ते हैं जिब्राइल मिकाइल फरमाया कि ये महफूज रहेंगे बाकी सब पर बेहोशी तारी हो जाएगी। तो जब पहला सूर फूंका जाएगा तो हर चीज पर बेहोशी तारी हो जाएगी और निजाम कायनात दरहम बरहम हो जाएगा। ये मंजर बहुत दहशतनाक होगा। सूरज और चांद आपस में टकरा जाएंगे पहाड़ रोई के गालों की तरह उड़ने लगेंगे। फरमाया तुम नुफिका फीही उखरा फिर सूर में दूसरी मर्तबा फूंका जाएगा फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून तो अचानक सब लोग खड़े हो जाएंगे और सब कुछ देख रहे होंगे। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि इस आयत से मालूम हो रहा है कि दो मर्तबा सूर फूंका जाएगा पहले सूर के बाद हर चीज फना हो जाएगी और दूसरी मर्तबा जब फूंका जाएगा तो सब लोग फिर से जिंदा हो जाएंगे और सारे के सारे अल्लाह तबारक व तआला की अदालत में हाजिर हो जाएंगे और उसके बाद फिर हिसाब व किताब की मंजिल आएगी और जजा व सजा के फैसले होंगे। और बाज़ हज़रात ये भी फरमाते हैं कि चार मर्तबा सूर फूंका जाएगा। पहली मर्तबा तमाम आलम के फना होने का पेश खैमा होगा, दूसरे सूर पर मखलूक फिर से जिंदा हो जाएगी, तीसरी मर्तबा हशर के मैदान में सूर फूंका जाएगा तो सब पर बेहोशी तारी हो जाएगी और चौथे सूर पर सब लोग होश में आ जाएंगे और फिर उसके बाद की कार्रवाई शुरू होगी। तो फरमाया कि कयामत वाले दिन कैफियत क्या होगी व अशरकतिल अर्दु बिनूर रब्बिहा उस दिन जमीन अपने रब के नूर से चमक उठेगी। ये ऐसी कैफियत होगी जो इंसान आज अपने जहन में नहीं ला सकते कि वो कैसा नजारा होगा। बस अल्लाह तबारक व ताला की तजल्लियात पड़ रही होंगी और सारी जमीन रोशन हो जाएगी। उसके बाद हिसाब किताब शुरू होगा वो वज़ अल किताब और किताब यानी हर एक का आमाल नामा सामने रख दिया जाएगा हर शख्स उसको पढ़ सकेगा। सूरत कहफ में इरशाद फरमाया वज़ अल किताब फतर अल मुजरमीन मुशफिकीन मिम्मा फीह मुजरिम लोग ये आमाल नामा पढ़ कर डर जाएंगे और कहेंगे हाय अफसोस हमारे ये कैसी किताब है कि जिसने हर छोटी बड़ी चीज का इहाता कर रखा है। फरमाया वजी अबिन नबीजीन व शुहदा नबियों और शहीदों को भी बतौर गवाह के लाया जाएगा फिर वो अपने मानने और न मानने वालों के बारे में गवाही देंगे। तमाम मामलात पेश होंगे सवाल व जवाब भी होंगे वक़ुदिया बैनहुम बिल हक और उनके दरमियान हक के साथ फैसला किया जाएगा। वहुम ला युज़लमून उनमें से किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी किसी का हक नहीं मारा जाएगा न किसी एक का गुनाह दूसरे पर डाला जाएगा और न ही किसी के आमाल में कमी की जाएगी सबके साथ हक को इंसाफ का फैसला होगा। वुफियत कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत फिर हर नफ्स को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा जो कुछ उसने किया नेकी या बुराई का जो भी काम किया है उसकी जजा या सजा मिलेगी और किसी के साथ उस दिन ना इंसाफी और ज्यादती नहीं होगी। फरमाया वहुवा आलमु बिमा यफ़अलून अल्लाह ताला उन तमाम बातों को खूब जानते हैं।
इंसान जो कुछ दुनिया में करते रहे अल्लाह तबारक व ताला से कोई चीज, कोई बात, कोई काम पोशीदा नहीं है, और क़यामत वाले दिन सारी मख्फी और पोशीदा चीजों को जाहिर कर दिया जाएगा। फिर वहां पर गवाह लाए जाएंगे, बल्कि खुद इंसान की आज़ा भी गवाही देंगे, जमीन भी गवाही देगी, शजर व हजर गवाही देंगे। अल्लाह तबारक व तआला खुद आलिमुल गैब व शहादा है। अल्लाह तबारक व तआला को गवाहों की जरूरत नहीं है, मगर ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए गवाहों को पेश किया जाएगा ताकि इत्माम हुज्जत हो जाए और किसी के लिए एतराज की कोई गुंजाइश बाकी न रहे। अल्लाह तबारक व तआला हमें रोज़ क़यामत की शर्मिंदगी और रुसवाई से महफूज रखें, नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाएं और अपने नेकोकार और बख्शिश किए हुए बंदों में हमें शामिल फरमा दें। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।